ये वाला, ये या ये प्लांट? आपके लिए कौन सा प्लांट बेस्ट है? आइए जानते हैं। गुड लक प्लांट्स। माना जाता है कि इन प्लांट्स को लगाने से आपके घर में धन की वृद्धि होती है और पॉजिटिव वाइब्स आती हैं। इसके लिए आप व्हाइट लिली, लकी बैम्बू और मनी प्लांट लगा सकते हैं। दूसरी कैटेगरी है ऑक्सीजन प्लांट्स। 24 घंटे आपको रूम में ऑक्सीजन की सप्लाई चाहिए, तो आप स्नेक प्लांट, स्पाइडर प्लांट या फिर एलोवेरा प्लांट लगा सकते हैं। अगर आपको फ्लावर वाले प्लांट पसंद हैं, तो आप बेगोनिया, पीस लिली या अफ्रीकन वायलेट प्लांट लगा सकते हैं। और अगर आपके पास समय की कमी रहती है और आप ऐसा प्लांट चाहते हैं जो लगाने के बाद आप उसको भूल जाएं, तो आप जेड प्लांट, जीजी प्लांट या स्नेक प्लांट लगा सकते हैं। अगर आप एक सच्चे प्लांट लवर हैं, तो आप ये सारे ही प्लांट लगाएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।